राम राम दोस्तों। गांव में सब लोग कह रहा है कि गांव में कसी भी ट्रेन नहीं चली है और यो एडिट करी तको वीडियो है। तो मैं यहाँ आई गयो हूँ और ट्रेन रो इंतज़ार कर रहा हूँ। थोड़ी देर में ट्रेन बस आवाज़ वारी है, तो आप देख जो और फिर कमेंट कर जो। यह आएगी है पहली ट्रेन, तो आएगी है। देखो यह आएगी पहली ट्रेन और अंदर पास एक और ट्रेन आएगा, दूसरी ट्रेन। लाइक कर दीजिए, फॉलो करो और शेयर कर दीजिए।